बिल्ले ने दीवार पर कुत्ते के खिलाफ बातें लिख रहा था और बीच में यहाँ पर कुत्ता आकर खड़ा हो जाता है, जिसको देखकर यह हैरान हो जाता है और अब देख तू माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ जान बनेगा जान। फिर इसे चिढ़ाकर यहाँ से भाग जाता है। साले को बम से उड़ा दूंगा एक। कुत्ता भी इसके पीछे जाता है। यह उसके मुंह पर सब्जी को दे मारता है और एक डब्बे में जाकर छुप जाता है। इसे यहाँ पर बोलने का गैजेट मिलता है, तो यह डिब्बों के अंदर से आवाज निकालता है, जिसको देखकर कुत्ता सोचता है कि ऊपर बिल्ला है। तो ये सीढ़ियों से चढ़कर जैसे ही ऊपर जाता है तो बिल्ला इसके सर पर हथौड़ा मार देता है। अरे मुझे चक्कर आने लगा। फिर यह एक बर्तन के नीचे बम रख देता है और आवाज निकालता है, जिससे फिर इसको यही लगता है कि यहाँ पर बिल्ला है। तो गया बेटे। बाप रे, नहीं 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 नहीं, अरे नहीं भाई, जान बनेगा जान। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।